एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में एक नई वीडियो में। सो गाइस, मेरा नाम है रोहित और आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसा कि आपने थंबनेल देखकर समझ लिया होगा कि इस वीडियो का टॉपिक क्या है, उद्देश्य क्या है। सो गाइस, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। लेट्स गो। तो गाइज आप सब देख सकते हैं ये है ब्लू स्टार का 1.5 टन का एसी जो गाइज आपके सामने है। तो गाइज इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि कभी कभी इसका जो एयर सिस्टम है बहुत धीरे चलता है, प्लस में झक झक का आवाज़ आता है। तो इसका कारण यही है कि गाइज आप देख सकते हैं इसका जैसे ही आप फ्रंट पैनल खोलेंगे, ये आमने सामने वाला फ्रंट पैनल होता है, जैसे ही आप खोलते हैं इसको तो आपको दो फिल्टर नज़र आते हैं। ये दोनों फ़िल्टर आपको इतने ज़्यादा गंदा नज़र आएँगे कि आप अपने बाथरूम में ले जा कर के इसे ब्रश से आप जिस तरह कपड़े को रगड़ते हैं उस तरह आप रगड़ कर इसे साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद जिस प्रकार आप निकाले थे उसी प्रकार लगाना है। तो मैं बताऊँगा कि किस तरह आपको लगाना भी है। तो गाइस इसको साफ़ करने के बाद देखिए गाइस इस तरह से लगाना है। दोनों तरफ आपके खाँचे रहते हैं, सिंपली उसी खाँचे में डालना है और आराम से फिट कर देना है। दोनों तरफ लॉक रहते हैं, इस तरह से आपको दबाना है और ये फिट हो जाएंगे। उसी प्रकार आपका दाएं साइड में भी लगाना है। देखिए गाइस उसी प्रकार सामने में लॉक रहता है, उसको दबा देने से लॉक लग जाएगा और आपका फिट हो जाएगा। तो दूसरा प्रॉब्लम आपका कम एयर आने का ये ब्लोअर है। देख सकते हैं आप ब्लू ब्लू जो देख रहे हैं इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी बैठ जाती है तो जल्दी साफ़ नहीं होती है, जेट पंप सर्विसिंग करवानी पड़ती है। तो वो साफ़ है। तो आपका पहला प्रॉब्लम फ़िल्टर का जो गंदगी था वही था। तो गाइस वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप ये जो कंडेंसर देख रहे हैं, अगर कूलिंग कम आ रही हो तो ये कंडेंसर पर आप पेंट ब्रशिंग कर सकते हैं। सो गाइस थैंक यू। मैंने केवल ब्लू स्टार के बारे में नहीं बताया, हर एक कंपनी का सिस्टम है कि फिल्टर उसका ब्लोअर गंदा है तो कूलिंग सिस्टम एयर फ्लो कम आएगा। तो गाइस वीडियो कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। और हाँ, वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं और ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए गाइस। तब तक मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।